Today we will read the poem Rain. The rain is raining all around. It falls on field and tree. It rains on the umbrellas here and on the ships at sea. अब हम इस पोयम को हिंदी में समझते हैं। बारिश हर जगह हो रही है। ये खेतों में गिरती है, पेड़ों पर गिरती है, यहाँ तक कि हमारे छातों पर भी और समुद्र में चलने वाली जहाज़ों पर भी। तो बारिश हर जगह हो रही है। मेरे साथ ऐसी कई पोएम्स पढ़ने के लिए सब्सक्राइब करें इंग्लिश मिस्ट्रेस चैनल को और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।